कार्यक्रम चल रहा है चित्रपट से। कार्यक्रम का अगला गीत हम आपको सुनवा रहे हैं फिल्म बाजार से। बशर नवाज के लिखे इस गीत को आवाज दी है भूपेंद्र सिंह ने और धुन बनाई है खयाम ने। करोगे याद तो हर बात याद आएगी। करोगे याद तो हर बात याद आएगी। गुजरते वक्त की हर मौज ठहर जाएगी। गुजर